हेलो स्टूडेंट्स, मैं देवराज आर्य आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने चैनल इंग्लिश विद देवराज आर्य में। जैसा कि आप जानते हैं, हम क्लास 10th की इंग्लिश को अपने चैनल के माध्यम से कवर कर रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने क्लास 10th की जो इंग्लिश है उसका लेसन 5 द स्नीच है ना, उसको आधा पढ़ लिया था कि किस प्रकार जो है इवान चरवाइकॉफ एक फेमस ओपेरा हाउस में जाता है एक ओपेरा देखने के लिए, और उसे अचानक छींक आ जाती है। वो छींक देता है, और जैसा कि उसकी सोच है कि छींकना एक प्राकृतिक क्रिया है और सभी लोग छींकते हैं, किसान छींकते हैं, राजनीतिक छींकते हैं, पुलिस अधिकारी छींकते हैं। तो वो बिल्कुल आश्वस्त होकर बैठा था वहां पर, लेकिन तभी अचानक उसकी निगाह सामने वाली लाइन पर एक वृद्ध व्यक्ति के ऊपर पड़ती है जो कि सिर वाला है, जैसे कि आप इसमें वीडियो में फोटोग्राफ में देख रहे हैं। और वो जो गंजे सिर वाला व्यक्ति है वो थोड़ा सा उसकी छींक से मतलब जो है अनकंफर्टेबल फील करता है। यह देखकर जो इवान चरवाइकॉफ है उसको बुरा लगता है कि मैं इस वृद्ध व्यक्ति के ऊपर छींक दिया, और उससे माफी मांगने के लिए जो है वो इंटरवल में जाता है। तो वो उसे बोलते हैं कि कोई बात नहीं, इट्स ओके। लेकिन फिर भी इवान चरवाइकॉफ को ऐसा लगा कि उन्होंने उसे माफ नहीं किया है। वह उनके ऑफिस में जाता है, और ऑफिस में जाकर भी देखिए, ऑफिस में जाकर भी उनसे माफी मांगता है। तो वो फिर नाराज हो जाते हैं कि अब बहुत हो चुका, मैंने तुम्हें माफ कर दिया। और इवान चरवाइकॉफ घर जब जाता है तो अपनी पत्नी से बोलता है, तो पत्नी भी उसको सलाह देती है कि आपको जरूर जाकर जो है उनसे माफी मांगनी चाहिए। अब आगे देखते हैं क्या होता है। ठीक है, देखिए अगले दिन क्या होता है। Yesterday at the Opera House, if you remember, Your Excellency, the little official began. I sneezed and accidentally spattered on you. Excuse. यानी yesterday यानी इवान चरवाइकफ जो है वो जनरल ब्रिजलाव से बोलता है कि कल जो है ओपेरा हाउस में महामहिम ने आपके ऊपर गलती से छींक दिया था। दुर्घटनापूर्ण वो घटना थी और आप मुझे माफ कीजिए। तो जनरल ब्रिजलाव उससे क्या कहते हैं, देखिए जनरल ब्रिजलाव उससे बोलते हैं कि यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन। तुम फिर से वही चीज बोल रहे हो। व्हाट नॉनसेंस, क्या बेहूदगी है। व्हाट कैन आई डू फॉर यू, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। यानी वो बहुत बड़े अधिकारी थे और ये बेवकूफ की तरह उनसे बार बार माफी मांग रहा था। तो बोल रहे थे कि अब मैं तुम क्या कैसे समझाऊं तुमको। तो चरवाई कफ टर्न पेल, उनकी बात सुनकर चरवाई कफ जो है थोड़ा सा निस्तेज हो जाता है, पेल पड़ जाता है। ही वॉन्ट स्पीक टू मी, ही सेड टू हिमसेल्फ, और अपने आप से बोलता है कि ये तो मुझसे बात ही नहीं करना चाहते। दैट मीन्स ही इज एंग्री, इसका मतलब ये है कि ये तो गुस्से में है। आई मस्ट एक्सप्लेन द होल थिंग टू हिम, मुझे उनको पूरी बात बतानी पड़ेगी, है ना। ये अपने आप से बोलता है कि ये तो मेरे से बात नहीं कर रहे, मतलब इसका क्या है कि ये गुस्से में है, मेरे को इनसे और बात करनी पड़ेगी। When the general had finished his interview with the last petitioner and was leaving, Charvaikov stepped up to him and murmured. जब जनरल ब्रिजलाव अपने सारे अपीलकर्ताओं की अपील सुन लेते हैं, उसके बाद जैसे ही घर जाने लगते हैं तो चरवाहे का उनके सामने आ जाता है और फिर से थोड़ा सा बड़बड़ाता है, बुदबुदाता है। योर एक्सीलेंसी महामहिम, इफ आई डेयर टू ट्रबल यू, इट इज ओनली आई कैन एश्योर यू फ्रॉम फीलिंग ऑफ रेपिटेंस। वो बोलता है कि महामहिम, मेरी इतनी हिम्मत कहाँ जो मैं आपको परेशान कर सकूं। इट इज ओनली आई कैन एश्योर यू, मैं सिर्फ आपको आश्वस्त करना चाहता हूँ। क्या आश्वस्त करना चाहता हूँ कि मेरे अंदर रिपेंटेंस यानी पश्चाताप की जो भावनाएं हैं, मैं वो आपको बताना चाहता हूँ कि मैं आपके ऊपर छींक कर बहुत दुखी हूँ। आई डिड नॉट स्नीच ऑन पर्पस, मैं जानबूझकर आपके ऊपर नहीं छींका। योर एक्सीलेंसी मस्ट नो दैट, महामहिम आप ये जानते हैं। अब मतलब वो पीछे ही पड़ गया जनरल ब्रिजलाव के। तो जनरल मेड ए फियरफुल फेस, अब जनरल जो है उन चेहरा उनका जो है बहुत गुस्से में हो जाता है, फियरफुल यानी डरावना चेहरा बना लेते हैं। एंड वेव्ड हिज हैंड इन डिस्पेयर, और निराशा में अपना हाथ लहराते हैं। यू आर, और कहते हैं यू आर सिंपली जोकिंग सर, यानी कि तुम मजाक कर रहे हो श्रीमान। ही सेड डिसअपियरिंग बिहाइंड द डोर, ऐसा कहते हुए वो दरवाजे के पीछे चले जाते हैं, यानी कि वहां से निकल जाते हैं। यार भैया मत मजाक करे ना, तेरे को मैंने माफ कर दिया, तू मेरे ऊपर छीका नहीं, छीका जानबूझ के कैसे भी छीका, लेकिन मैंने तेरे को माफ कर दिया, अब छोड़ बात को। अब आगे चले जाते हैं। इसके बाद में जो अपना चरवाहे का वो फिर अपने आप से बोलता है, सेस आई एम जोकिंग, थॉट चरवाहे कप ने सोचा कि वो ऐसा कहते हैं कि मैं मजाक कर रहा हूँ। बट देर इज नो जोक अबाउट दिस एट ऑल, लेकिन ये सब जोक नहीं है, मजाक नहीं है। ही इज ए जनरल, वहाँ एक जनरल है। एंड ही कांट अंडरस्टैंड व्हाट ए कॉमन मैन लाइक मी इज गोइंग थ्रू,
वहाँ एक जनरल है और ये नहीं समझ सकते कि मेरे जैसा एक आम आदमी उसके ऊपर इस समय क्या गुजर रही है, क्या बीत रही है। आई एम नॉट गोइंग टू बैक दैट मैन्स पार्डन अगेन। अब मैं इस आदमी से दोबारा माफी मांगने नहीं आऊंगा। आई विल राइट हिम ए लेटर, मैं अब उसको एक पत्र लिखूंगा। बट आई विल नॉट कम हियर अगेन, लेकिन मैं यहाँ पर दोबारा नहीं आऊंगा। है ना, जनरल जो सॉरी इवान चरवाई का वापस अपने आप से कहता है कि ये व्यक्ति जनरल है, ये मेरे जैसे आम आदमी की फीलिंग को क्या समझेंगे। अब मैं इस व्यक्ति से माफी मांगने नहीं आऊंगा, अब मैं इन्हें डायरेक्ट एक पत्र लिखूंगा, है ना, लेकिन यहाँ पर कभी नहीं आऊंगा। अब चरवाई कफ कुड नॉट स्टॉप थिंकिंग अबाउट द इंसिडेंट एज ही वॉक्ड होमवर्ड्स। अब चरवाई कफ जो है उस बारे में सोचना बंद नहीं कर पा रहा था, उस घटना के बारे में उसके दिमाग से वो घटना बाहर नहीं निकल पा रही थी उस समय भी जब वह अपने घर की तरफ जा रहा था। ही डिड नॉट राइट दैट लेटर टू द जनरल। अब वो घर गया और उसने जनरल को पत्र भी नहीं लिखा। ही थॉट एंड थॉट, उसने सोचा, बहुत सोचा, बट कुड नॉट थिंक ऑफ एनीथिंग टू राइट, लेकिन उसे लिखने के लिए कुछ सूझ ही नहीं रहा था कि क्या लिखे वो। He decided to go back to the general the following day and explain everything in person। अब वहां अगले दिन वापस जनरल के पास जाने का डिसाइड करता है, फैसला करता है, एंड एक्सप्लेन एवरीथिंग इन पर्सन। और वो सोचता है कि मैं अकेले में उनको हर चीज एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि भैया मेरा जो है आपके ऊपर छींकने का कोई मकसद नहीं था, वो अनजाने में हो गया, मतलब इस प्रकार की चीजें वो वापस उनको क्लियर करना चाहता था। आई केम यस्टरडे एंड ट्रबल्ड योर एक्सीलेंसी। अब वो वापस अगले दिन जाता है और उससे क्या बोलता है कि मैं कल भी आया था श्रीमान और आपको थोड़ा सा परेशान किया था। ही मम्मल्ड एज ही फैस्ड द जनरल बट नॉट विद द आइडिया ऑफ जोकिंग एज योर एक्सीलेंसी रिमार्क्ड। है ना, वो इस प्रकार से बड़बड़ाता है, किसके सामने बड़बड़ाता है, जनरल के फेस के सामने, जनरल के सामने जाकर बड़बड़ाता है कि मैं कल भी आया था, आपको थोड़ा सा परेशान किया था, लेकिन मेरा इरादा आपसे मजाक करने का नहीं और ना ही मैं मजाक कर रहा था महामहिम। है ना, आई वॉन्टेड टू आस्क फॉर यूर फॉरगिवनेस बिकॉज वेन आई स्नीज्ड। मैं आपसे सिर्फ माफी चाहता हूँ, आपकी माफी मांगना चाहता हूँ, क्योंकि जब मैं छींका आई डिड नॉट ड्रीम ऑफ जोकिंग, मैं सपने में भी मजाक करने की नहीं सोच सकता था। हाउ कुड आई डेयर डू सच ए थिंग, मैं इस प्रकार की चीज करने की हिम्मत कैसे कर सकता हूँ। टू जोक वुड बी टू शो नो रिस्पेक्ट फॉर पर्सन, किसी से मजाक करना इस बात को दर्शाता है कि आप उस व्यक्ति की इज्जत नहीं करते हैं। ना, वो फिर से एक्सप्लेन करता है कि मैं कल भी आया था, आपको परेशान किया था और मैं आपसे मजाक नहीं कर सकता हूँ, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ। है ना, मजाक का मतलब ये होता है कि यदि कोई आप किसी व्यक्ति से मजाक करते हो तो समझ लो कि आप उसकी इज्जत नहीं करते हैं। अब ये बात सुनकर यदि आप भी जनरल ब्रिजलाफ की जगह पर होते तो ये बात सुनकर आप भी यही शब्द कहते जो जनरल ब्रिजलाफ ने कहे, क्या कहे, गेट आउट रोर द जनरल। है ना, जनरल दहाड़ा मतलब जोर से कहा कि निकल जाओ यहाँ से। सडनली क्वेइंग एंड ग्रोविंग रेड इन द फेस, यानी बिल्कुल क्वैकिंग का अर्थ होता है कड़कड़ाती और गड़गड़ाती आवाज में, और चेहरा बिल्कुल लाल करके उसने कहा कि यहाँ से चला जा यार भैया, है ना, मेरे को परेशान मत कर। व्हाट विस्पर्ड चरवाई का, तो चरवाई का धीरे से अपने आप से कहा क्या। ही वॉज हॉरिफाइड, वो बहुत डर गया। टू सी द जनरल सो एंग्री, जनरल को इतना गुस्से में देख के वो हॉरिफाइड है ना, भयभीत हो गया, बिल्कुल डर के मारे धूजने लगा, कांपने लगा। समथिंग सीम्ड टू ब्रेक इनसाइड चरवाई का, अब चरवाई का के अंदर कुछ टूट रहा था, ऐसा लग रहा था कि उसके अंदर ही अंदर कुछ उसे टूट रहा है, यानी वो इतनी इंसल्ट महसूस कर रहा था, इतना अपने आप में जो है जनरल के गुस्से को देखकर इतना डर गया था कि उसके अंदर उसे ऐसा लगा कि कुछ टूट गया है। He stumbled through the door and out into the street, वहां लड़खड़ाते हुए दरवाजे के पास गया, रेंगते हुए, और कहाँ चला गया, सड़क पर निकल गया, स्ट्रीट गली में निकल गया। He could not see or hear a thing, वह कुछ भी सुन नहीं सकता था और ना ही कुछ देख सकता था। And he crawled along the pavement, और वहां उस पगडंडी, उस सड़क के किनारे किनारे जो है रेंगता हुआ चला जा रहा था। He walked home मैकेनिकली, वहां एक रोबोट की तरह घर जा रहा था, बिल्कुल बिना इमोशन के, बिना फीलिंग्स के। एंड व्हेन ही रीच्ड देयर, और जब वहां घर पहुंचा, ही लेड डाउन ऑन ए सोफा विदाउट टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म, बिना कपड़े उतारे सोफे पर ही पड़ गया, लेट गया, एंड डेड, और मर गया। आया समझ में, है ना। क्या था, इवान चरवाई का अंदर से उस छींक के कारण इतना दुखी हो गया, इतना दुखी हो गया कि वो हाँ 3-4 बार जनरल से माफी मांगने के लिए चला गया। जनरल
जो है माफ भी कर दिया, लेकिन वो समझ नहीं पा रहा था इवान चरवाइका कि जनरल ने मेरे को वाकई में माफ किया या फिर जो है अभी भी मेरे से गुस्सा है। यानी वो कन्विंस करना चाहता था, और कन्विंस किसी व्यक्ति को नहीं किया जा सकता पूरी तरह, ये बात उसको पता नहीं थी कि आप कितने ही अच्छे इंसान हैं, आप किसी को पूरे 100% कन्विंस नहीं कर सकते। यानी वो आपसे ये नहीं कह सकता कि हाँ ठीक है तेरे हाथ कोई गलती नहीं हुई। यदि जनरल ब्रिजलाव एक बार उससे बोल देते कि भैया तेरे हाथ कोई गलती नहीं हुई, अब तुम मत आना, है ना, मैंने तेरे को माफ कर दिया, तो प्यार से एक बार बोल देते तो वो मरता नहीं, क्योंकि उसने इस चीज को इतना अंदर तक ले लिया, इतना दिल पे ले लिया कि अंत में उस गुस्से के कारण, जनरल ब्रिजलाव के गुस्से के कारण, उस अंदर ही अंदर गिल्टी फीलिंग के कारण जो अपना इवान चरवाइका थे वो मर गया बेचारा, सदमे में मर गया। एंटोन चेकोव ने इस लेसन को लिखा है, तो अबाउट द लेसन देख लेते हैं। तो आप भी इस लेसन से सीख लीजिए कि आप किसी को 100% कन्विंस नहीं कर सकते। तो मैं अपने ऊपर से बोल रहा हूँ कि मैं भी किसी को 100% कन्विंस नहीं कर सकता, किसी ना किसी को कभी ना कभी बुरा लग ही जाता है। सो यू शुड टेक दिस लेसन इन यूर लाइफ। ठीक है, आपको अपने जीवन में इस लेसन को लेना है कि अंदर अंदर घुटना नहीं है आपको जो है, और कन्विंस, ज्यादा कन्विंस करने की कोशिश भी नहीं करनी चाहिए। जो चल रहा है ठीक चल रहा है ना, लाइटली लेना है, ज्यादा इतना हैवी नहीं लेना है। अबाउट द लेसन पढ़ते हैं कि आर यू इन द हैबिट ऑफ वरिंग अबाउट स्मॉल थिंग्स, क्या आपको भी छोटी छोटी चीजों के बारे में चिंता करने की आदत है? व्हाट इज इट दैट वरीज यू ऑफन, वो कौन सी चिंता है जो आपको अक्सर होती है? डू यू हैव वरीज दैट नेवर गो अवे, क्या आपको कुछ ऐसी चिंताएं भी जो कभी जाती नहीं है ना, जैसे सभी को रहती है कि मैंने ये सामान लिया नहीं लिया, मेरे को मैंने इस प्रकार से ये किया नहीं किया, मतलब हर चीज में आप परफेक्शनिस्ट ढूंढते हैं, परफेक्ट बनना चाहते हैं, बट दिस इज रॉन्ग, ये सही नहीं है। व्हाट डू यू डू व्हेन यू आर वरीड टू मच अबाउट स्मॉल थिंग्स, आप क्या करते हैं जब आप छोटी छोटी चीजों के बारे में बहुत ज्यादा जो है वरीड हो जाते हैं, चिंतित हो जाते हैं? डू यूर वरीज समटाइम्स गेट ऑन यूर नर्व्स, क्या कभी आपकी चिंताएं आपकी नर्व यानी कि आपके जो है दिमाग को उथल पुथल कर देती है क्या, दिमाग को विचलित कर देती है क्या? Here is an interesting story of a man who is terribly worried about something he has done. यहाँ एक इंटरेस्टिंग दिलचस्प कहानी उस व्यक्ति के बारे में जो कि अपनी चिंताओं से बहुत बुरी तरह ग्रसित है, और चिंता को किस प्रकार, है ना, उसके हाथ कोई गलती हो जाती है, कोई चिंता उसको लग जाती है तो उसको उससे निकल नहीं पाता, और अंत में वो चिंता ही उसका जो है मृत्यु का कारण बनती है। तो कहा भी गया है कि चिंता चिता के समान होती है। सो स्टूडेंट्स एंड माय डियर फ्रेंड्स, please don't take anything very highly and very internal to your heart, अपने हार्ट तक किसी भी चीज को भारी नहीं लेना चाहिए, है ना, हल्के में लेना चाहिए। लाइफ इज नॉट सो लॉन्ग, लाइफ इज टू टाइनी, सो लिव इट हैप्पीली, है ना। ओके फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, है ना, इंग्लिश विद देवराज आर्य, और इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू वेरी मच।